अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हो आप सब लोग। और आज हम बना रहे हैं स्मोक चिकन विद ब्रोकली एंड बेक पटाटो के साथ। और इसके लिए हमें जो जो चाहिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ। हमें चाहिए नमक, थोड़ी सी हल्दी, और इसके साथ हमें चाहिए स्मोक चिकन मसाला। और हम रेड जोन सी मिर्च नहीं यूज़ करेंगे, हम क्रश चिली यूज़ करेंगे। और 3 चम्मच दही के लेंगे हम। और दही इसलिए लेंगे कि इसमें हमने मिक्सचर जो उनसे ऐड करना है। और इसके साथ हमें चाहिए 1 अदद नींबू। तो नींबू जो है मेरे हमारे पास बड़े हैं तो इसलिए मैंने छोटा काट लिया। तो सबसे पहले हमने चिकन को जो है एक बॉल में निकाल लिया है। ये बोनलेस चिकन है, हाफ़ kg है। अब हमने दही ले लिया है, तो दही में हम सबसे पहले ऐड करेंगे नमक। हस्बे ज़ायका नमक ऐड कर लें। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी हल्दी। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे क्रश चिली। क्रश चिली ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इस जो से मिक्सचर को है वो चिकन के ऊपर डाल देंगे। और फिर हम इसको अच्छी तरह जो है इसमें मिक्स कर लेंगे। चिकन को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इस पे जो सा है वो ग्रिल स्मोक चिकन मसाला है वो डालेंगे, थोड़ा सा, आधा स्पून। उसके बाद हम इस पे जो सा हमने हाफ़ लेमन लिया है वो इस पे इसका रस जो सा लेमन का वो चिकन पे डालेंगे। और फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमने चिकन को अच्छी तरह मिक्स कर लिया था। अब हमने एक फ़ाइल लेनी है, फ़ाइल के साथ हमने इसको कवर कर लेना है। और कवर करके इसको हमने 5 से 6 घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है, ताकि ये अच्छी तरह जो सा मैरिनेट हो जाए। तो हमने इसको फ्रिज में रख दिया। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारा चिकन मैरिनेट हो चुका है। मैंने इसको 5 से 6 घंटे के लिए जो है फ्रिज में रख दिया था। सो अब मैं इसको ओपन करने लगी हूँ। आप देख सकते हैं हमारा चिकन जो है वो मैरिनेट हो चुका है। तो हमारा चिकन जो है वो मैरिनेट हो चुका है। मैंने अब इसको एक प्लेट में निकालना है। प्लेट में थोड़ा सा ऑयल लगा दिया नीचे और अपने चिकन को प्लेट के अंदर रख लूँगी। आप देख सकते हैं कि ऐसे एक एक पीस को प्लेट के अंदर रखते जाना है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारे चिकन को प्लेट में निकाल लिया है। तो अब हमने ऐसा करना है कि एक स्पून ऑयल लेके उसको पूरे चिकन के ऊपर लगा देना है। तो ऑयल लगाने के बाद हम जो सा है चिकन को माइक्रो में रखेंगे और इसे मैक्सिमम 10 मिनट के लिए जो सा है बेक करेंगे। तो अब हमने चिकन को माइक्रो में रख दिया है। तो टाइमर मैंने लगा दिया है, 10 मिनट लगाने हैं। तो अब हमने इसको बेक करना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा टाइमर स्टार्ट हो चुका है। और 10 मिनट के लिए जो सा चिकन है हमारा बेक हो जाएगा। फिर हम इसको निकाल के तो फिर इसको पैन में थोड़ा सा ऑयल लेके उसमें हम इसको जो सा फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारा चिकन जो सा है वो बेक हो चुका है। तो अब हमने एक पैन लिया है और पैन में थोड़ा सा हमने ऑयल डाला है। और ऑयल के बाद हम इसमें सारा चिकन रखेंगे। तो आपने ऐसा करना है कि आपने एक एक पीस चिकन का जो सा है वो पैन में रख देना है। और पैन में चिकन रखने के बाद हम जो सा है इसको डाँप देंगे। और उसके बाद जो सा है हम इसके साथ ही अब अपने पटाटो और ब्रोकली जो सी है उनको पटाटो को बेक करेंगे। और ब्रोकली को हम जो सा है पहले वॉश करेंगे। उसके बाद फिर हम ब्रोकली को जो सा थोड़े से ऑयल में हम उसको पकाएंगे। तो इस तरह आपने पहले सारा जो सा चिकन है वो पैन में रख देना है। और फ्लेम बिल्कुल मीडियम करनी है, मीडियम से भी लाइट कर लें तो बेहतर है, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ आंच नहीं रखनी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारा चिकन जो सा पक रहा है और इसकी एक साइड जो सी है वो गोल्डन हो चुकी है। और हमने अब ऐसा करना है कि इसकी दोनों साइडों को लाइट गोल्डन कर लेना है। और इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और हमारा चिकन जो सा वो ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। और अब हम जो सा है पटाटो को बेक कर लेते हैं और साथ में हम ब्रोकली को
ऑयल में फ्राई कर देते हैं। तो अभी हम वो करते हैं और उसके बाद हम एक ट्रे बना के इसको सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने 2 नॉर्मल साइज़ के जो से वो आलू लिए थे और आलू को 4-4 पीस में मैंने काट लिया। तो उसके बाद हमने सबसे पहले जो सा प्लेट में मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया था। उसके बाद मैंने इसके ऊपर आलू रखे, फिर साइड में मैंने जो सा एक जो सा नॉर्मल साइज़ का टमाटर है वो काट के रख लिया था। और अब हमने सिर्फ इनके ऊपर जो सा ब्लैक पेपर मैंने थोड़ा सा इस पे डाला है और साथ में थोड़ा सा मैंने नमक डाला है। तो अब हम सबसे पहले जो सा है आलू और ये जो सा इनको हम बेक करेंगे। तो अब हम इसको ऑवन में रखेंगे और हमने अब ऐसा करना है कि पोटैटो और टमाटर को दोनों को हमने जो सा 10 मिनट के लिए बेक करना है। ये टाइमर मैंने पहले से लगा दिया था और अब हम इनको बेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारे पोटैटो जो से हैं वो बेक हो चुके हैं और इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो अब हम इनको जो सा है वो चिकन के साथ सर्व करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये ब्रोकली है, ब्रोकली की ये 3 स्टिक है। तो मैंने अच्छे से इसको वॉश करके इसके ब्रोकली के पीस कर लिए हैं। तो अब हमने ऐसा करना है कि इसको पैन में फ्राई करना है। तो मैंने पैन में 2 चम्मच जो सा ऑलिव ऑयल डाल दिया था। तो अब मैं ब्रोकली को उसमें डाल रही हूँ। तो आपने इसमें जायके के लिए जो सा नमक भी ऐड कर सकते हैं, ब्लैक पेपर यूज़ कर सकते हैं, क्रश चिली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने सिर्फ साल्ट यूज़ किया है। तो आप हंसपे जायका जितना आप नमक आप खाते हैं उस हिसाब से आप नमक डाल लें। और इसके बाद आपने चम्मच के साथ इसको हल्का हल्का मिक्स करते रहना है। ब्रोकली जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये ग्रीन वेजिटेबल है, उसमें हाई मिकदार में जो सा फाइबर होता है। तो ये आप लंच में भी यूज़ कर सकते हैं, डिनर में भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप ब्रोकली को बेक भी कर सकते हैं और इसको फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन अगर फ्राई करना है तो आपने 2 स्पून से ज़्यादा जो सा इसमें ऑयल नहीं डालना। तो मैंने जो सा ब्रोकली के लिए ऑयल यूज़ किया है वो ऑलिव ऑयल है। तो ऑलिव ऑयल बहुत हेल्थी ऑयल होता है, तो ज़्यादातर हम जो सा खाने में वही ऑयल यूज़ करते हैं। तो बेहतर है कि आप लोग भी ऑलिव ऑयल यूज़ करें। तो आपको मैं दिखाती हूँ कि मैं कौन सा ऑयल यूज़ करती हूँ। ये देखिए, ये वाला ऑलिव ऑयल। तो ये जो सा बेक वेजिटेबल पे बहुत अच्छा होता है। तो बेक वेजिटेबल अगर करनी हो तो आप उस पर ये वाला ऑयल लगा दें। इसके अलावा आप कोकोनट ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो एवोकाडो का ऑयल है वो भी बहुत अच्छा होता है, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा चिकन भी ऑलमोस्ट तैयार हो रहा है। तो आपने ऐसा करना है कि थोड़ा थोड़ा चम्मच चलाते जाना है और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना। इसको जो ऑयल है उसी में फ्राई करना है आपने। और अब आप इसके ऊपर जो है इसका ढक्कन दे दें और 5 से 10 मिनट तक इसको रहने दें, ढक के रखें और हल्की आंच। सो अब हमारा लंच रेडी हो चुका है। मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारा चिकन जो है वो भी बिल्कुल तैयार हो चुका है और मैंने उसको बाहर निकाल लिया, उसकी वो दोनों साइडों से पक चुका था। और ये देखिए, ये ब्रोकली है, ब्रोकली को हमने कुकिंग ऑयल में थोड़ा सा जो सा ऑयल है, ऑलिव ऑयल में जो सा हमने इसको जो सा पकाया है, वो देख सकते हैं ये बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और इसके अलावा जो हमने पोटैटो बेक किए थे वो भी हमारे रेडी हो चुके हैं। और ये चीज़ें सब थोड़ी थोड़ी चीज़ें लेके एक लंच ट्रे बनाएंगे। सो मैं अभी आपको वो बना के दिखाती हूँ। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारी मज़ेदार सी लंच ट्रे रेडी हो चुकी है और लंच ट्रे में बेक पोटैटो है, टमाटर है और स्मोक चिकन और ब्रोकली है। तो ये बहुत ही एक हेल्थी ट्रे है। तो आप इसको लंच में ले सकते हैं, डिनर में ले सकते हैं। और इसकी डिपिंग के लिए हमने साथ में केचप ली है और पुदीने का रायता लिया है। तो आप इस डिश को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।